बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से खुश होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा ऐसे ही खुश आबाद रखे। एंड ऑलवेज प्लीज फ्रेंड्स मेरी इन वीडियोस को देखें। जैसा कि आज की इस वीडियो में मैं अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत खूबसूरत और हसीन सी ये कलेक्शन। आई होप फ्रेंड्स आपको अच्छी लगती रहेंगी। आई होप व्यूअर्स को आपको बहुत ही यूनिक आइडियाज़ देखने के लिए मिलती हैं। सो फ्रेंड्स, काइंडली कोई आइडियाज़ स्किप मत किया करें। एनिमल्स के पैटर्न्स में आपको ये दिखाए जाते हैं बहुत ही यूनिक और खूबसूरत कलेक्शन। सो माय डियर फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं अपने व्यूअर्स के लिए लेके आ रही हूँ इससे तो बहुत यूनिक और प्रीटियस आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रहे हैं। सो आई होप कि आपको भी अच्छी लगेंगी। इसी तरह से आपको बहुत यूनिक और लेटेस्ट अपडेट्स दी जाएंगे ताकि आप लोग भी देखें, अपनी पसंद के मुताबिक से मेरे इन आइडियाज़ को कैरी करें। आई होप फ्रेंड्स कि आपको अच्छी लगती हैं। इसी तरह से बहुत ही ब्यूटीफुल और लेटेस्ट से डिफरेंट डिज़ाइन, डिफरेंट आइडियाज़ आपके साथ शेयर करती हूँ। एंड ये एनिमल्स के पैटर्न्स फ्रेंड्स आपके लिए बहुत यूनिक से आइडियाज़ के साथ लेके आ रही हूँ। सो काइंडली कोई आइडिया स्किप मत कीजिएगा एंड मेरे चैनल पे ज़रूर देखिएगा, एंजॉय कीजिएगा। एंड आपके लिए बहुत ही खूबसूरत एंड डिफरेंट से स्टाइलिश आइडियाज़ लेके आती हूँ ताकि आप लोग देखें मेरे चैनल्स पे एंजॉय। एनिमल्स रोप पेंटिंग्स के आइडियाज़ आज के इस वीडियो में फ्रेंड्स आपको देखने के लिए मिल रही हैं। फ्रेंड्स, इसी तरह से आपके लिए हर बार न्यू वीडियोस का आगाज़ करते रहेंगे ताकि आप लोग भी मेरे बहुत ही यूनिक और प्रीवियस लेटेस्ट से इन आइडियाज़ को कैरी करते रहेंगे। आई होप व्यूअर्स की अच्छी लगती हैं। एंड इस तरह से बहुत यूनिक से आइडियाज़ आप लोग देख रही हैं, ब्यूटीफुल स्टाइल से डिफरेंट सब्जेक्ट्स आइडियाज़ आपके साथ शेयर कर रही हूँ। सो माय डियर फ्रेंड्स, कोई आइडिया स्किप मत कीजिएगा, एंजॉय कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में डिफरेंट रोप पेंटिंग आइडियाज़ के साथ। ख्याल रखिएगा, अपना दुआ में याद रखिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो, थैंक्स फॉर वॉचिंग माय चैनल। टेक केयर गाइस, अल्लाह हाफिज़।